नमस्कार दोस्तों, संचेती फैशन डिज़ाइनर में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मैंने भी मशीन की काफ़ी वीडियो डाल रखे, फिर भी मेरे पास बहुत कमेंट है कि सर फर्स्ट टू एंड तक पूरी मशीन के बारे में हमें बताएं। तो फर्स्ट टू एंड तो मिस्त्री कर सकता है, हम लोग नहीं करेंगे, क्योंकि घर पे आप खोल लोगे तो दिक्कत होगी। हाँ, इसमें ज़रूरी जो जो चीज़ है उसको आप ध्यान से देखिए। मैं बता रहा हूँ कि इसमें ये प्रॉब्लम हो जाती है, इसको हम घर पे कर सकते हैं। अब ये मशीन देख रहे हैं आप, ये बहुत टाइट है कि ये घुमाने से भी नहीं घूम रहा है। इसका कारण क्या है? या तो हमारे सेटल में धागा है या चक्के के अंदर धागा फंसा है। तो मैं उसको सही करके दिखाऊंगा। अब ये देखो, ये इसकी आवाज़ देख रहे हो आप, ये घूम ही नहीं रहा है। इतनी आवाज़ करे, कैसी हालत है। इसको एकदम सही और ओके करेंगे। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, शेयर करना और वीडियो को ध्यान से देख के मशीन को सही करना। सबसे पहले हम इसकी शटल को खोलेंगे। शटल को खोल के और मशीन को सही चला के देखेंगे कि शटल को खोल लेंगे तो मशीन नीचे चलने लगी। शटल में धागा होगा तो, यदि शटल में धागा नहीं है, आगे खराबी है, तो फिर हम आगे से इसको खोलेंगे। हर वीडियो में मैंने बताया, हर आम जो काम करने वाले वो जानते हैं कि दोनों स्क्रू शटल के खोल के शटल को बाहर निकाल लिया जाता है और शटल की सफाई करके कचरा निकाल के वापस इसको सेट करना होता है। अब ध्यान ये रखना है कि कैसे कर रहे हैं, उसको ध्यान से देखना। दोनों स्क्रू वो ये देखो, आराम से देखो। अभी ये टाइट चल रही है, तो मतलब शटल में मिस्टेक नहीं है, इसकी मिस्टेक है वो आगे है। वो भी मैं आपको बताऊंगा कि आगे कहाँ पे इसकी मिस्टेकिंग है। अभी ऐसे ही चल रही है तो इसकी मिस्टेक आ गई हमारे। ये जो हैंडल इसका हमने कस रखा है वो मामूली सा टेढ़ा है। अब मशीन एकदम इजी चल रही है ना, सिर्फ हैंडल की वजह से ये है। मशीन को खोल दिया है तो पहले शटल की सफाई कर देते। शटल की सफाई, ये देखो शटल में भी प्रॉब्लम थी। ये जो धागा फंसा हुआ दिख रहा है, इस धागे को हम यदि पूरा न खोले तो ऐसे इसको घुमा के भी हम निकाल सकते हैं। लेकिन हम जब इसकी सफाई करें तो इसको पूरा खोल के और साफ करेंगे। इसको खोलते समय मैंने हर वीडियो में बताया कि ध्यान से खोलना है, कि इसको हाथ में रखते हैं तो पेचकस स्लिप होगी और हाथ में चोट लग सकती है। तो इसको ध्यान से ही करना है। लॉक क्लिप हटा लिया, ये डब्बी को हटा लिया। अब देखो, इसमें से हम आपको साफ करके काफ़ी हद तक ये जो काला और इसमें कचरा है वो हटा देंगे। इसको ऐसे ध्यान रखना है, ये जो प्लेन स्क्रू लगाते हैं उस तरफ इसका मुंह होना चाहिए, उल्टा ना डाल दें। ऐसे आप इसमें डाल के और चला के देख लीजिए कि ये इजी चल रहा है या टाइट। यदि टाइट चल रहा है तो कचरा है कहीं ना कहीं।
ये लो क्लिप को साफ़ कर दिया। पहले जितने भी पार्ट्स इसके खोलते हैं उनको साफ़ कर लेना चाहिए, साफ़ करके फिर डायरेक्ट लगा लें। ये दोनों को हमने खोल लिया था। अब इसको फिट करने के टाइम ये ध्यान रखना है कि जैसे मैंने किया है तो ये नोक बराबर आनी चाहिए, ये आगे पीछे ना हो कि इधर से इधर से। दोनों फिट डाल दें। उसके बाद इसको भी ध्यान से करना है कि ये बराबर रहे। इस शटल तैयार हो गया हमारा, इसको साइड में रख देते हैं। ये जो टेंशन है हमारी, इसको भी हम खोल के साफ़ करेंगे कि जो भी कचरा होगा वो निकल आएगा। इसको ये आगे से पूरा खुलता नहीं है, ये दोनों गज जाइए, हमको सेटिंग होती है। इसकी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है कि टेप ज़्यादा मार रही है कि मामूली सी गज यदि हमारी सुई कई बार टूट जाती है कोई नक पे आके, तो उसके जो नक पे चोट लगती है उससे हल्की सी ऊंची हो जाती है, धागे जितनी सी, तो उससे क्या होता है कि हमारे टेप छोड़ने लगती है। तो इसको हल्का सा नीचे सेट करके और इसमें हल्की हल्की चोट पेचकस से यही मारना होता है। ऐसे देखिए मैंने इस पर नहीं मारी है क्योंकि ये पूरी सेटिंग में है, यदि मारूंगा तो ये नीचे चले जाएगी और इसकी तो कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ती। ये तो सिर्फ घोड़े के लिए होती है, पैर को ऊपर स्प्रिंग वाली, इसको नहीं छेड़ना। इसको यहाँ से इसको लूज करके ही बाहर निकाला जाता है। और पूंछिए साफ करेंगे। ये दो तीनों छिद्र हैं, उनमें से ऑयल दिया जाता है और वैसे ये हमारी नत्थी है। नत्थी का वीडियो भी मैंने कमेंट आया हुआ था डालना है, लेकिन अभी तो नहीं डालूंगा, लेकिन इसका नत्थी का वीडियो भी बनेगा कि नत्थी को सेटिंग कैसे किया जाता है। ये देखो नत्थी को एकदम हम नीचे ले जाके और नीडल्स ऊपर रहे उस जगह पे आप सेट कर दो। उसके बाद में आप देखो कि बराबर आएगी। अब इसकी आवाज़ देखो एकदम क्लियर हो गई। मैंने सिर्फ ऑयल दिया था और थोड़ी सी सफाई के लिए। अब देखो इसको हल्का सा साफ करके, इसको साफ करते टाइम ध्यान रखना है कि अंदर से कोई पार्ट्स की अपने लग न जाए, एकदम हल्के हल्के चलाएंगे। ये देखो कितना जो कालमी से भी इसमें ऑयल और देना पड़ेगा। इसको खोलने की ज़रूरत नहीं है, जिससे साफ है, लेकिन इसको भी आप खोल के मैं दिखा दूंगा आपको किस हिसाब से सेट कर लेना। अब रह गई अपनी बात यह कि मैंने ये जो निकाल रखा है इसको लगाते ही ये टाइट होगी, फिर देख लेना आप, ये टाइट हो गई। ये हत्थे की सेटिंग सही नहीं है, तो इसको वापस निकाल दो। निकाल के हत्थे की सेटिंग को सही करना है। ये देखो ध्यान से, इसको हल्का सा लूज करके मैं ये देख रहे हैं आप, ये ध्यान से देखना। ये थोड़ा अंधेरा ज़रूर है लेकिन ध्यान से देखो। ये जो लाइन अपनी देख रही है
ये एकदम बराबर आ रही है कि अत्ता न इधर टेढ़ा है न उधर टेढ़ा है। जो अत्ता मामूली सा भी एक धागा जितना भी डिफरेंस होगा तो फिर मशीन को गड़बड़ कर दे। अब वापस हत्ता लगा के देखते हैं कि ये चल रही है कि नहीं चल रही है। ये सत्ते की है, इसको भी बंद करूँगा मैं। तलाश से इसको खींच के अब आगे कर लिया, इसको ऐसे कर लिया। ये तो टाइट है पूरा, कहाँ पे कौन सी गरारी हट रही है। इसके अंदर ये अपने ऑयल भी दे देंगे। और ये कौन सा इसे मुचा हुआ है, ये टच होता है तो ये भी इसकी आवाज़ भी बहुत होती है। ये इसका निकाला, ये गरारी होती है, देख रहे हैं आप, ये गरारी है, इसके ऊपर एक गरारी है। ये ऊपर वाली गरारी इस गरारी को घुमाती है, बस फर्क इतना ही, मतलब इसमें इतना ही बैलेंस होता है। अब वापस देखते हैं कि इसको हटाने के बाद में मशीन कितनी आवाज़ करती है। काफ़ी कम हो गई। इस मशीन के ऊपर वाली गरारी घसी हुई है, लेकिन अभी तो मेरे को अवेलेबल गरारी नहीं मिलेगी। मिलती तो मैं चेंज कर देता। ये देखो, इसमें ऑयल भी लगता है और इसमें ऑयल हमने दे दिया है जिससे कि आवाज़ कम करे। इसका सेकेंड नंबर, ये तो छेद है इसका सीधा नीचे में। गरारी में ऊपर वाली गरारी में तेल देने के लिए छेद होता है, ऊपर के सभी में ही है। एकदम काफ़ी दिनों से सूखी पड़ी हुई है, तो इसमें हल्का सा तेल देके अब हमारा ये काम तो हो गया। मशीन की सेटल भी सही है, पीछे से सफाई हो गई, ये भी हो गई।
टेंशन और टेप मारने की वीडियो डाली है। टेप के बारे में बता दूंगा, टेप क्यों मारते हैं, कैसे मारते हैं। अब इसमें हमको ऑयल देना है। देखो ध्यान से दिखाओ भी ऑपरेटर, ये जो चक्का सूखा चल रहा है इसमें धागा और कचरा आ जाता है, तो ये भी दिख रहा है। इसमें आप ऑयल दे देते हैं, 4 बूंद ऑयल इसमें डाल दो। अब ये अंदर से ये जो चैंपिया और नथी, चैंपिया के अंदर जो हम लोग सिलाई कम मोटी करते हैं, जिसको इसका छेद हल्का है क्या, टोटल पार्ट्स में आप ऑयल दे देंगे तो मशीन ऐसे चलेगी जैसे एकदम नई मशीन है। दे दिया है। ये नीचे जो पार्ट्स है उनमें भी आप ऑयल दे दो। ऑयल सब में डालना है। इसका छेद जो छोटा था थोड़ा सा बड़ा कर दिया था। ये सब में साफ सफाई और ऑयल पूरा फुल डाला जाएगा। अब अपने को इसको ध्यान से देखना है, कपड़ा लेके पूंछ ले आप, और नीडल्स की सहायता से जैसे भी हो कि इसमें कचरा न हो, नहीं तो वापस सेटल में कचरा आ जाएगा तो आपको दिक्कत होगी। इसमें कचरा है, साफ कर। इस चांद को हम हटा लेते हैं। ये हटाने के बाद में इससे ज़्यादा कचरा तो नहीं इसमें, कि काफ़ी दिनों से पड़ी रही है, थोड़ा बहुत है तो ये जैसे वो तो हल्का आएगा, लेकिन इसको हम साफ कर देते हैं तो हमारी ये दिक्कत नहीं करती बार बार। एक नीडल्स जैसे ये इतना सा कचरा वापस शटल में आ जाता है तो शटल को जाम कर देता है। अब वापस इसमें हम ऑयल दे के और धुलाई कर देंगे। ये नत्थे में दे दो हल्का सा, गज में भी दे दिया। कितनी पुरानी मशीन है, लगभग 45 से ऊपर ईयर्स हो गए इसको, लेकिन चलने में एकदम इजी और सॉफ्ट। हम सबसे पहले इसकी गरारी ला, इसको कोई खोलना नहीं पड़ता, इसको बराबर रख के दोनों छोटे वाले स्क्रू से इसको टाइट कर दो। इन दोनों स्क्रू को लगा के इन गरारियों को पैक कर दिया। ये साफ भी हो गई और सही है। इनको फिट करने के बाद में
झटके से नहीं चलाना है, पहले चला के देखना है कि सही सेटिंग हुई है कि गरारी अड़ रही है बराबर। नीडल्स पूरी ऊपर है, तो इसको हम इस गरारी को, ये जो चांद दिख रहा है आपको, देख रहे हैं ध्यान से, ये देखो, नहीं दिख रहा है तो ये देखो, ये चांद है, इसके अपोजिट साइड में इसको लेके और हमको सेट करना है हल्का सा। इसको टाइट कर दो, दोनों स्क्रू को बराबर में कसना है, ये नहीं कि एक को पूरा टाइट कर दिया फिर दूसरे में हम कसने जाएंगे। अब ये सेकंड के स्क्रू को पूरा टाइट कर देना है, ऐसे कस के एकदम जोर लगा के एकदम रेडी है। अब शटल हमने वापस में गिरा दिया, तो अब सिलाई दे के कैसे की बराबर है। इस तरीके से कितनी भी पुरानी मशीन हो, आप उसको एक बार में 2 बार में साफ करके और एकदम इजी और कंफर्टेबल और चला सकते हैं, और कोई दिक्कत नहीं, एकदम नई के जैसी ही चलेगी। बस पुराने में थोड़ा पार्ट्स गिर जाएगा तो उसकी आवाज़ तो आएगी, लेकिन उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ना है। जो नई लाएंगे वो भी तो पुरानी होनी है, सही आनी चाहिए और एकदम आराम से चलनी चाहिए, जिससे सिलाई करें। और मैंने देखा है कि काफ़ी बड़ी मशीनों के बारे में कमेंट आते हैं, अरे भाई बड़ी मशीन आप ले तो हो कोई बात नहीं, लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम है उसकी सेटिंग नहीं होगी आपसे। ये छोटी मशीन है, आपको न ज़्यादा जगह कहती है और न ज़्यादा कॉस्टिंग है इसकी। अब वापस चांद को लगा देते हैं। मशीन का स्क्रू बाहर एक पूरा टाइट करना चाहिए, जिससे कि बाई चांस से लूज होकर पत्ती हिल गई कहीं इधर उधर तो चलती मशीन में तोड़ फोड़ कर देती है, लग भी जाती है। ये अपने टेंशन ये इसका सही है, इसको सिर्फ मैंने साफ करना है। तो इसको उठाया क्लिप को, इनको खोला, आपको भी हल्का साफ करके इसको सही रखना चाहिए। मैंने काफ़ी वीडियो में पहले दिखाया था, मैंने बहुत दिनों से इसको साफ किए तो कचरा बहुत था, ये देख रहे हैं ना, ये जो कचरा इसको साफ कर दो। वापस इस एक दूसरे के अपोजिट साइड में करके और पत्ते डालनी है, और डाल के वापस स्प्रिंग सेट कर दो। आप 1 मिनट का काम होता है, इसकी सफाई कर दें तो जिससे धागे की प्रोसेस सही चलेगी तो अपने को दिक्कत नहीं आएगी। सेटिंग इसकी चलाते समय करनी होती है कि भाई धागा कम दे रहा है, गांठ दे रही है, कैसे दे रही है। ये गांठ और जो गुच्छा आता है वो इसी की वजह से आता है कि ऊपर और नीचे की धागे सेटिंग में के गुच्छे आने, और जो प्रॉब्लम होती है ये टेंशन से और बॉबिंग से इसमें होती है। बॉबिंग का धागा यदि बराबर सही नहीं आ रहा है, कहीं कचरा आ गया, फंसा हुआ, या टाइट चल रही है, या ज़्यादा लूज हो गई है तो ख़राब आएगी ऊपर की सिलाई। और इस टेंशन में यदि कोई ख़राबी होगी, टाइट धागा या लूज़ देगा
तो नीचे की सिलाई में गुच्छे आएंगे। तो इसका वीडियो डाला है, उसे भी आप इसी संकेती फैशन डिजाइनर पर देख के सही कर सकते हैं। पहले अभी हम सिलाई निकाल के देख लेते हैं कैसी आ रही है। धागे के प्रोसेस के बारे में सभी को पता है। अभी ये टाइट है, थोड़ा सा लूज करना होगा। सही है। ज़्यादा नीचे के धागे में गांठें आएगी। ये बॉबिंग का धागा ने हमको नीचे के धागे को ऊपर ले लिया है, ये धागा भी। अब हम इसमें नॉर्मल कपड़े में सिलाई करके देखते हैं कि हमारी सिलाई कैसी आ रही है। ये बिल्कुल नहीं हिल रही थी, मशीन टाइट है। ये हमारा गंजी कपड़ा है। ये देखो सिलाई एकदम आप देख सकते हैं बराबर, कोई भी दिक्कत नहीं है। ये देखो सिलाई जो है ये ब्लैक वाले धागा है, इसमें एक बार ये कालापन तो आएगा क्योंकि इसकी सफाई की हुई है। तो ऊपर से जो ऑयल दिया है उससे सारा कचरा। ये देखो सिलाई बराबर एकदम, न मोटी न महीन और न टेप छोड़ रही है। इस हिसाब से आप मशीन उससे कर लेना। धन्यवाद। वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर ज़रूर करना, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास में ये ज्ञान पहुंच सके। धन्यवाद।